हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। ओके, सो आरआरबी एनटीपीसी की ऑफिशियल टाइपिंग टेस्ट डिटेल्स आ गई हैं। जो टाइपिंग टेस्ट की इंस्ट्रक्शंस हैं वो आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड हो चुकी हैं। तो मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। और मैं आपको इससे पहले एक बात बताना चाहता हूं। देखिए, लास्ट वीडियो में जो टाइपिंग टेस्ट डिटेल्स की मैंने वीडियो शेयर करी थी आरआरबी एनटीपीसी की, बिल्कुल वही इन्फॉर्मेशन मैंने दी थी। और आप इस नोटिस में, जो कि आज पब्लिश हुआ है, आप यहाँ पर डेट देख सकते हैं 30 जुलाई 2022, ठीक है। तो मैंने वही इन्फॉर्मेशन शेयर करी है और मैं शुरू से यही कोशिश करता हूँ कि जो भी अपने चैनल पर इन्फॉर्मेशन शेयर करूँ बिल्कुल ऑथेंटिक हो, ठीक है। तो लेट्स बिगिन दिस वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट इज शेड्यूल टू बी ऑन 12 अगस्त 2022। तो देखिए, यहाँ फर्स्ट लाइन से एक बात क्लियर होती है कि हमारा टाइपिंग टेस्ट 12 अगस्त को ही कंडक्ट होगा, ठीक है। पहले लिखा होता है कि 12 अगस्त ऑनवर्ड्स, लेकिन अब यहाँ पर सिर्फ एक डेट दी हुई है, ठीक है। ऑनवर्ड्स नहीं लिखा है, तो हाँ, यहाँ पे हम मान सकते हैं कि हमारा एक ही दिन एग्ज़ाम कंडक्ट होगा, ठीक है। दैट इज़ 12 अगस्त। तो आपके पास सिर्फ 12 दिन ही बचे हैं, ठीक है। 12th डे तो आपका एग्ज़ाम ही होगा और कल 31 जुलाई है, राइट। तो सिटी इंटीमेशन, जो आपको सिटी है वो पता चल जाएगी 3 अगस्त 2022। और हम लोगों को 300 वर्ड्स का पैसेज टाइप करना है एंड 250 वर्ड्स हिंदी में करना है, ठीक है। 300 इंग्लिश में करना है अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग करेंगे, और 250 फॉर हिंदी, राइट। इसके बाद सेकंड पॉइंट क्या है, कैंडिडेट्स विल हैव टू टाइप इन इंग्लिश और हिंदी एज पर ऑप्शन एक्सरसाइज बाय देम ऑन आरआरबी वेबसाइट। देखिए, जो भी आपने टाइपिंग लैंग्वेज सेलेक्ट करी थी, जिसकी विंडो 25 जुलाई को थी, ठीक है, तब तक थी, शाम को 6 बजे तक आपने, आई होप आप लोगों ने सबने लैंग्वेज सेलेक्ट कर ली होगी। और जिन्होंने नहीं करी थी उनकी ऑटोमेटिकली लैंग्वेज आपकी इंग्लिश सेलेक्ट हो गई है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए, हिंदी कैंडिडेट्स काफ़ी पूछ रहे थे, कृति देव होगा, मंगल होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है क्लियरली कि कैंडिडेट्स हु हैव ऑप्टेड फॉर हिंदी टाइपिंग टेस्ट मस्ट बी फेमिलियर विद यूजेज ऑफ कृति देव और मंगल फॉन्ट। तो दोनों में से कोई भी आप वहाँ पर कर सकते हैं सेलेक्ट, राइट। तो देखिए, थर्ड पॉइंट है बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। एग्जामिनेशन सेशन कंसिस्ट ऑफ 3 पार्ट्स, ठीक है। 3 पार्ट्स में आपका टाइपिंग होगा। मैंने आपको पहले बताया था कि सबसे स्टार्टिंग में आपका मॉक टाइपिंग टेस्ट होता है, ठीक है। एसएससी के एग्जाम में 10 मिनट का मॉक होता है, लेकिन यहाँ सिर्फ हमें 1 मिनट ही मिलेगा, ठीक है। वो 1 मिनट वार्म अप सेशन है। लाइक जैसे हम लोग रनिंग पे जाते हैं तो रनिंग से पहले हम थोड़ा वार्म अप करते हैं, ठीक है, स्लाइड्स ही वॉक करते हैं, तो उसी के लिए आपको 1 मिनट दिया जा रहा है। तो आज आपको ये मान के चलना है कि आज से लेके अगले 12 दिन तक आपको, जब आप एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट देंगे 10 मिनट का, उससे पहले आप 1 मिनट का दीजिए, ठीक है। सोनी टाइपिंग ट्यूटर पे सारे ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, तो आप पहले वहाँ पे 1 मिनट का टेस्ट दीजिए, उसके बाद आपको 10 मिनट का टाइपिंग टेस्ट देना है, ठीक है। 1 मिनट के बाद आपको ब्रेक मिलेगा 30 सेकेंड्स का, एंड उसके बाद 10 मिनट का एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट होगा, जो कि इवैल्यूएशन के लिए हमारा लिया जाएगा, ठीक है। ये जो आपको 1 मिनट प्रैक्टिस के लिए मिल रहा है ना, वार्म अप के लिए, ये आपका यहाँ पर इवैल्यूएट नहीं होगा, ठीक है। तो एक्चुअल 10 मिनट का है, वही इवैल्यूएट होगा, राइट। इसके बाद फोर्थ पॉइंट पे आते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं लिखा। हाँ, देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर, कैंडिडेट्स हु डू नॉट टाइप द होल पैसेज एटलीस्ट वंस इन 10 मिनट्स विल बी ट्रीटेड एज डिसक्वालीफाइड। देखिए, इसका मतलब आप क्या समझ सकते हैं। देखिए, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि आपको जो पैसेज प्रोवाइड किया गया है वो तो आपको टाइप करना ही करना है, पूरा टाइप करना है, ठीक है। क्योंकि मिनिमम इनकी स्पीड जो मांगी हुई है उसके अकॉर्डिंग ही वो हमारा कंप्लीट पैसेज देंगे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये यहाँ पर लिखा हुआ है 300 फॉर इंग्लिश एंड 250 फॉर हिंदी, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, अनदर, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। मैंने पहले बताया था आप लोगों को, सभी कैंडिडेट्स को लास्ट वीडियो में, कि नंबर ऑफ़ फुल मिस्टेक्स और नंबर ऑफ़ हाफ मिस्टेक्स, हाफ और फुल दोनों होंगी। कुछ बुद्धिजीवी हैं, कमेंट कर रहे थे कि नहीं, मैंने लास्ट टाइम दिया था 2016 में, ठीक है। मैं उनके बारे में कुछ नहीं कहना चाहूँगा। कुछ कैंडिडेट्स बोलते हैं, ठीक है, नेगेटिव हर जगह होता है, ठीक है, पॉजिटिव है तो नेगेटिव भी हर जगह है, राइट। तो फुल और हाफ दोनों मिस्टेक्स होती हैं। वो कह रहे थे कि कुछ कैंडिडेट्स कह रहे थे कि फुल मिस्टेक्स होती है, सिर्फ नहीं, दोनों होंगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लास्ट टाइम एग्जांपल दिया था कि फुल मिस्टेक्स को फुल काउंट करेंगे, और हाफ, जैसे मान लीजिए अगर आपकी हाफ मिस्टेक 20 है तो वो फुल कितनी होंगी, उसको डिवाइड कर दीजिए 2 से, क्योंकि अगर हाफ का हम उसका भी हाफ कर देंगे तो वो पूरी फुल हो जाएगी, ठीक है। तो हाफ को डिवाइड बाय 2 करेंगे तो ये हमारी टोटल मिस्टेक्स आ जाएंगी, राइट। उसके बाद यहाँ पर जैसे आपको पता ही है कि 5% आपको इग्नोर है, ठीक है। मिनिमम 95% आपको एक्यूरेसी चाहिए, 5% आपको छूट दी जाएगी। उसके बाद 5% के बाद भी एडिशनली क्या है, एडिशनली आपको जितनी भी आप मिस्टेक्स टोटल करेंगे उसमें से 5% मिस्टेक्स आपकी हटा देंगे, यानी कि 5% टोटल वर्ड्स है। मान लीजिए 300 वर्ड टाइप करें, ठीक है, तो 300 का 5% निकाल लेंगे, 15, उसको माइनस कर देंगे, ठीक है। तो उसके बाद वो आएंगी फाइनल मिस्टेक्स, राइट।
और टाइपिंग का ये जो फॉर्मूला है मैंने आपको ऑलरेडी पहली वीडियो में बता दिया था, नहीं अगर देखिए तो वो आप देख सकते हैं, ठीक है। टाइपिंग स्पीड क्या है, कैसे निकालेंगे आपकी, जितने वर्ड्स आपने टोटल टाइप किए, मान लीजिए आपने 400 टाइप करे हैं और 10 मिस्टेक है तो 400 माइनस 10 इंटू 10 यानी कि 400 माइनस 100 यानी कि 300, और 300 को अगर आप 10 मिनट में टाइप कर रहे हैं तो ये 30 वर्ड पर मिनट नेट स्पीड आ जाएगी आपकी, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पॉइंट नंबर 6। एंड मिनिमम आपका यहाँ पर लिखा हुआ है कितनी स्पीड होनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट यहीं पे लिखा हुआ है कि आप ऑफिशियल वेबसाइट पे ही रेफ़र करिए, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि टेलीग्राम पे लाइक कुछ पीडीएफ्स या फ़ोटोज़ वायरल हो रहे हैं तो आप उसको ऑथेंटिक ना माने, यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप ऑफिशियल वेबसाइट को ही माने, ठीक है। आरआरबी बेंगलुरु की वेबसाइट पे ये आया है ऑफिशियल अपडेट, एंड यहाँ पर लिखा हुआ बी अवेयर ऑफ डाउट्स हु ट्राई टू मिस गाइड द कैंडिडेट्स विद फेक प्रॉमिसेस ऑफ अपॉइंटमेंट, ठीक है। और आरआरबी की सिलेक्शन सीबीटी बेस्ड होते हैं, ठीक है, और रिक्रूटमेंट टोटली मेरिट बेस्ड होता है, राइट। तो ये था आपका आरआरबी एनटीपीसी का लाइक जो भी टाइपिंग स्किल टेस्ट की स्पेशल इंस्ट्रक्शंस है, ठीक है। अनदर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ पर बैक स्पेस के बारे में कुछ भी नहीं बोला हुआ है कैंडिडेट्स, ठीक है। बैक स्पेस के बारे में कुछ नहीं बोला है, वर्ड हाईलाइट के बारे में कुछ नहीं बोला है। देखिए वर्ड हाईलाइट नहीं होगा, ठीक है, किसी भी एग्जाम में नहीं होता, आरआरबी एनटीपीसी में भी नहीं होगा। और नेक्स्ट पॉइंट क्या है, बैक स्पेस। देखिए बैक स्पेस के बारे में कोई भी बात नहीं हुई है यहाँ पे कि आप बैक स्पेस यूज़ नहीं कर सकते, कोई भी एडिटिंग टूल का यूज़ नहीं हो सकता, सब हो जाएगा, ठीक है। जितने भी चैनल्स है सब मतलब वीडियो बनाए पड़े हैं कि भाई बैक स्पेस नहीं यूज़ कर सकते, नहीं यूज़ कर सकते, ठीक है। अगर 1% होता भी है तो ठीक है, वहाँ पे हम देख लेंगे, बट ऑफिशियल गाइडलाइंस में कुछ भी नहीं दिया हुआ है, राइट। तो बस यही था इस वीडियो में, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस हैं। मेक श्योर आप इसको रीड कर लीजिए, अच्छे से रीड करना है तो मैंने टेलीग्राम चैनल पर ऑलरेडी डाल दिया, आप रीड कर सकते हैं। और एनटीपीसी के फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं, ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप यहाँ मेरे चैनल पर चेक कर सकते हैं। A2O टाइप करेंगे तो आरआरबी एनटीपीसी की आपकी प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, ठीक है। तो ये वाली जो वीडियो है आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट डिटेल्स, इसको आप पूरा देखिए, ठीक है। इस वीडियो में मैंने डिटेल में आपसे शेयर किया हुआ है कि क्या आपका लाइक जो भी आपका वो है इंस्ट्रक्शंस है, ठीक है, डिटेल इंस्ट्रक्शंस और फॉर्मूला वगैरह वो सब कुछ मैंने शेयर किया हुआ है, ठीक है, वो आप इस वीडियो में देख सकते हैं, राइट। तो बस इस वीडियो को इतना ही रखते हैं एंड विश यू ऑल द बेस्ट गाइस। जितने भी लोगों का एनटीपीसी का टाइपिंग टेस्ट होना है, अब आपके पास सिर्फ अराउंड 12 दिन ही बचे हैं एंड बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि दिन में प्रैक्टिस करते रहिए एंड अब अगर आपकी एवरेज स्पीड भी है तो आपको कम से कम 1 घंटा तो टाइपिंग करना ही करना है, ठीक है। एंड 3rd of August को आपका सिटी इंटीमेशन आ जाएगा, तब आप अपनी सिटी इंटीमेशन देखकर जो भी आपकी रिजर्वेशन वगैरह है टिकट वो आप करवा सकते हैं। एंड विश यू ऑल द बेस्ट गाइस, कीप एक्सप्लोरिंग, कीप टाइपिंग एंड कीप लर्निंग। थैंक यू सो मच, विश यू ऑल द बेस्ट।